क्या आप जानते हैं भारत में एक ऐसा पर्व है जहां उबलता हुआ अन्न शुभ संकेत माना जाता है। यही है पोंगल, तमिल संस्कृति का हृदय, भक्ति का पर्व और प्रकृति के प्रति आभार व्यक्त करने का अद्भुत उत्सव। ओम सूर्य देवाय नमः। सभी सूर्य नारायण के भक्तों को मेरा प्रणाम। हर साल जनवरी की ठंडी सुबह जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश करता है, तब तमिल हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार पोंगल मनाया जाता है। मिट्टी के बर्तन में जब दूध और चावल उफान मारते हैं तो लोग जयकारा लगाते हैं, पोंगलो पोंगल। क्यों? क्योंकि यह उफान केवल अन्न का नहीं बल्कि समृद्धि, सुख और ईश्वर की कृपा का संकेत होता है। इस पर्व का इतिहास कम से कम 1000 साल पुराना है। पोंगल कोई साधारण त्योहार नहीं, यह 4 दिनों का रहस्यपूर्ण अनुष्ठान है। पहला दिन भोगी पोंगल, जब अग्नि में पुरानी वस्तुएं जलाई जाती है। यह सिर्फ कूड़ा जलाना नहीं बल्कि दुख, नकारात्मकता, बुराइयों के अंत और पुराने कर्मों का अंत माना जाता है। दूसरा दिन सूर्य पोंगल, जहां भगवान सूर्य को अन्न, गुड़ और गन्ना अर्पित किया जाता है। मान्यता है कि इस दिन सच्चे मन से की गई प्रार्थना पूरे वर्ष अन्न और धन की कमी नहीं होने देती। तीसरा दिन मट्टू पोंगल। तमिल मान्यताओं के अनुसार मट्टू यानी नंदी भगवान शंकर का बैल है, जिसे एक भूल के कारण भगवान शंकर ने पृथ्वी पर रहकर मानव के लिए अन्न पैदा करने के लिए कहा और तब से नंदी पृथ्वी पर रहकर कृषि कार्य में मानव की सहायता कर रहा है। कहते हैं भगवान शिव के नंदी ने मानव जाति को कृषि का वरदान दिया। तभी से बैलों और गायों की पूजा होती आई है और पशु देवतुल्य माने गए। और चौथा दिन कनु पोंगल, जिसमें बहनें अपने भाइयों की खुशहाली और लंबी आयु के लिए पूजा और प्रार्थना करती हैं और भाई अपनी बहनों को उपहार देते हैं। इस दिन घर को नारियल के पत्तों से सजाया जाता है। घर के मुख्य द्वार पर कोलम यानी रंगोली और आम के पत्तों के तोरण, नए वस्त्र और रात्रि के समय लोगों का सामूहिक भोजन का आयोजन, एक दूसरे को मंगलमय वर्ष की शुभकामना देना, हर दृश्य में भक्ति और आनंद समाया होता है। पोंगल हमें सिखाता है प्रकृति का सम्मान करो, अन्न का आदर करो और प्रतिदिन सूर्य को आभार व्यक्त जरूर करो, क्योंकि जहां सूर्य की कृपा होती है वहां कभी अंधकार नहीं रहता। मेरी भगवान सूर्य नारायण से प्रार्थना है कि मुझ पर और मेरे सभी सब्सक्राइबर्स पर अपने आशीर्वादों और वरदानों की बारिश करते रहे। जय भगवान सूर्य नारायण, जय शिव शक्ति। धन्यवाद।